देखिए कैसे एक कुएं में 40 फीट के नीचे कुछ जानवरों की रोने की आवाज आ रही थी, जिसके बाद रेस्क्यू टीम वाले जैसे इस कुएं के अंदर जाते हैं तो वो देखते हैं कि कुछ लोमड़ी के बच्चे इसमें फंसे हुए होते हैं, जो अपनी माँ के मर जाने के बाद काफी तेज से चिल्लाते हैं। फिर धीरे धीरे करके रेस्क्यू टीम वाले इस बच्चे को बाहर निकालते हैं, लेकिन रेस्क्यू टीम वाले जैसे इस बच्चे की माँ को देखते हैं तो वो काफी अंदर धंसी हुई होती है। जिसके बाद यदि उसे बाहर निकाला जाता है तो उस कुएं के सारे ईंटें बाहर निकल जाती है। जिसके बाद रेस्क्यू टीम वाले उस सारे बच्चे को आराम से बाहर निकाल देते हैं, लेकिन उसकी माँ को उसी के अंदर छोड़ देते हैं क्योंकि वो मर चुकी होती है। फिर उसके बाद उसे पानी पिलाते हैं। दोस्तों, इंसान हो या जानवर, हर किसी को एक दूसरे की केयर जरूर करनी चाहिए। इस वीडियो के लिए तो एक लाइक बनता ही है।